ये एलजी कंपनी का फुल्ली ऑटोमेटिक टॉप लोड इन्वर्टर मॉडल वॉशिंग मशीन है। और इस वॉशिंग मशीन में कस्टमर का ये कहना है कि मेरा वॉश सेट तो बिल्कुल अच्छा तरीके से काम कर रहा है, पर जैसे रिंस मोड में जा रहा है तो वो ये डिस्प्ले में डीई का एरर दिखा रहा है। तो दोस्तों हमने इसको चेक किया, ये चक्रधरपुर का लाल गिरजा के सामने से मेरा शॉप में बनने के लिए आया है। तो दोस्तों हमने पैनल को खोल दिया, खोलने के बाद चेक किया, चेक करने के बाद पता चला इसका जो डोर सेंसर है वही खराब हो चुका है। इसी के कारण से वॉश हो रहा है, लेकिन जैसे रिंस मोड में जा रहा है, रिंस करने का टाइम आ रहा है तो डिस्प्ले में डीई का एरर दिखा रहा है। तो देखिए आपको भी दिखता होगा डीई दिख रहा है यहाँ पे। तो दोस्तों इसका डोर सेंसर का प्रॉब्लम है, डोर सेंसर को चेंज कर देंगे तो बिल्कुल काम करेगा। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं।